أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار صدق الله العظيم. یہ سورة الزمر کی آیت نمبر ایک سے آیت نمبر چار تک چار آیتیں آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی گئی. اس سے پچھلی سورت جو مکمل ہوئی وہ سورہ صاد تھی اور آج جو نئی سورت ہے یہ سورہ زمر ہے. یہ سورت بھی مکی سورت ہے. مکی سورت کا مطلب یہ بات بار بار عرض ہوتی ہے کہ قرآن پاک کا وہ حصہ جو ہجرت سے پہلے اترا, مدینہ منورہ ہجرت سے پہلے اترا وہ مکی ہے, اور جو حصہ ہجرت کے بعد اترا وہ مدنی ہے. تو یہ سورت جو ہے یہ بھی مکی سورت ہے, اور زیادہ تر قرآن پاک کا حصہ مکی ہے. تقریباً 86 سورتیں وہ ہیں جو کہ مکی سورتیں کہلاتی ہیں, اور باقی 28 سورتیں وہ ہیں جو مدنی کہلاتی ہیں. تو یہ بھی مکی سورتوں میں سے ہیں, اور اس میں کل 8 رکوع ہیں اور 75 آیات ہیں. پچھلی سورہ صاد میں آپ کے سامنے بات آئی کہ اس میں بنیادی طور پر اللہ پاک نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو اور نبوت کو بیان فرمایا کہ آپ نبی برحق ہیں, اور اب قیامت تک کے لیے انسان کی نجات اسی میں ہے کہ وہ آخری پیغمبر کو تسلیم کرے, آپ پر ایمان لائے. یہ جو سورہ زمر ہے اس میں بنیادی طور پر اللہ پاک نے قرآن پاک کی صداقت اور حقانیت کو بیان فرمایا ہے. دیکھیں ہر سورت کا ایک موضوع ہوتا ہے, اور یہ تو انسان زندگی میں جب کوئی بیان کرتا ہے کوئی لیکچر دیتا ہے تو سنجیدہ بیان اور موضوع کا کوئی نہ کوئی عنوان ہوتا ہے. آدھے گھنٹے کا بیان ہو لیکن خلاصہ وہ نکلے گا کہ بھئی آج ہماری مسجد میں نماز پہ بات ہوئی, آج ذکر پہ بات ہوئی, آج دعا پہ بات ہوئی. ایک موضوع اور ٹاپک اور عنوان ضروری ہے. اسی طریقے سے جو مفسرین ہیں انہوں نے قرآن کریم کی تمام سورتوں کے موضوعات بیان فرمائے. اس سورہ زمر کا جو موضوع ہے وہ کیا ہے؟ وہ صداقت قرآن کریم, کہ اللہ پاک نے جو اپنے آخری پیغمبر محبوب کائنات جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنا آخری کلام قرآن کریم اتارا وہ بالکل برحق اور سچا کلام ہے. اور جب تک اب ایک انسان قرآن پاک پر 100% ایمان نہیں رکھے گا اسی قرآن پر اسی کیفیت کے ساتھ, اس وقت تک وہ اس کا ایمان معتبر نہیں ہو سکتا. اگر نعوذ باللہ کوئی اس میں تاویل کرے, جوڑ توڑ کرے, دائیں بائیں ہونے کی کوشش کرے کہ جی ایسا ہے جی ایسا ہے, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, یہ سب شیطانی فطور ہے, اور ایسے شخص کو اپنے ایمان کی خیر منانی چاہیے. اس لیے میرے عزیز و دوستو بزرگو, ہمارا 100% ایمان ہے, عقیدہ ہے کہ قرآن کریم جو اس وقت اس شکل میں ہمارے سامنے ہے یہ الحمد کی الف لام میم سے لے کر والناس کی سین تک بالکل اسی حالت اور اسی ترتیب پر ہے
जिस तरह अल्लाह पाक ने अपने आखिरी पैगंबर अलैहिस्सलाम पर उतारा है, इसमें नऊज़ु बिल्लाह कोई कमी बेशी का इम्कान और तसव्वुर नहीं हो सकता। तो इस सूरत में अल्लाह पाक ने सदाकत कुरान करीम को बयान फरमाया है। इन आयात का तर्जुमा है, तंजीलुल किताब मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम, ये किताब उतारी गई अल्लाह ताला की तरफ से जो अल्लाह गालिब है हिकमत वाले। इन्ना अनज़लना इलैकल किताब बिलहक, और बेशक हमने आप पर ये किताब उतारी, आप से मुराद जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक हमने आप पर ये किताब उतारी बिलहक बिल्कुल ठीक ठीक। फ़अबुदिल्लाह मुखलिसल लहुद्दीन, बस आप अल्लाह ही की इबादत करें इस अंदाज से कि इबादत को अल्लाह के लिए खालिस करके। अला, और आगा हो जाओ कि लिल्लाहि दीनुल खालिस, के दीन भी खालिस अल्लाह के लिए। देखें, इबादत भी और दीन भी, ये सिर्फ किस ज़ात के लिए? अल्लाह के लिए। वल्लदीन तखज़ू मिन दूनिही औलिया, और जिन लोगों ने अल्लाह के अलावा दूसरे मददगार बनाने की कोशिश की, अल्लाह के अलावा दूसरे मददगार बनाने की कोशिश की, मा नअबुदुहुम, ये कहकर कि हम तो उनकी इबादत इसलिए करते हैं, इल्ला लियुकर्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा, कि वो हमें अल्लाह ताला के करीब कर दे बाएतबार मर्तबे के। कहा हम इन बुतों के पीछे और इन लकड़ी और पत्थर की बनी हुई चीज़ों के पीछे इसलिए जाते हैं कि इनके वजह से हम अल्लाह के करीब हो जाएंगे। इन्नल्लाह यहकुमु बैनहुम फीमा हुम फीही यख्तलिफून, बेशक अल्लाह इन लोगों के दरमियान अमली फ़ैसला फरमाएंगे उन बातों का जिसमें ये इख्तिलाफ़ करते हैं। इन्नल्लाह ला यहदी मन हुवा काज़िबुन कफ़ार, और बेशक अल्लाह ताला हिदायत नहीं देते हैं हर उस शख्स को जो बड़ा झूठा हो, आदि झूठा हो और बड़ा नाशुकरा हो। लो अराद अल्लाहु अन यत्तखिज़ वलदा, अगर अल्लाह ताला बिलफर्ज चाहते कि अपने लिए औलाद बना ले, लस्तफ़ा मिम्मा यखलुकु मा यशा, तो अल्लाह ताला चुन लेते अपनी मखलूक में से जिसको भी चाहे, इसलिए कि सारी मखलूक और कायनात अल्लाह की है। अगर अल्लाह को इस कायनात की मखलूक में अपने लिए औलाद बनाना होती तो अल्लाह पाक इन लोगों से थोड़ी मशवरा करते कि किसको बनाऊं, अल्लाह जिसको चाहते बना लेते, लेकिन सुबहानहु, उसकी ज़ात पाक है, अल्लाह की ज़ात औलाद से पाक है। वल्लाहुल वाहिदुल कहार, और वो अल्लाह अकेला है, अल-कहार गलबे वाला है। ये इन चार आयात का तर्जुमा है। और अगर आपने इन आयत शुरू में तर्जुमे पर गौर किया तो अल्लाह पाक ने इस कुरान करीम के उतारने का और अपने आखिरी पैगंबर पर उतारने का तस्किरा फरमाया, और दो चीज़ें फरमाई, मुखलिसन लहुद्दीन और अला लिल्लाहि दीनुल खालिस। और कीजिएगा दोस्तों, दो जगह लफ्ज़ दीन आया, कितनी जगह? दो जगह। मुखलिसन लहुद्दीन, यहाँ भी लफ्ज़ दीन है, और उसके बाद फरमाया अला लिल्लाहि दीनुल खालिस, यहाँ भी लफ्ज़ दीन। लेकिन मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि पहले लफ्ज़ दीन से मुराद है इबादात, और दूसरे वाले लफ्ज़ दीन से मुराद है ईमान। बात समझ गए? तो गोया के बंदे का ईमान भी खालिस अल्लाह के लिए होगा, और ईमान के बाद बंदे की इबादात भी खालिस अल्लाह के लिए हो, इसमें और कोई इम्कान नहीं। लिहाजा नऊज़ु बिल्लाह ईमान में किसी और की शिरकत नहीं हो सकती, ईमान सिर्फ अल्लाह की ज़ात पर ही होगा, अल्लाह के साथ किसी और माबूद का तसव्वुर और शाइबा भी आएगा, ये बंदा शिर्क में गिर जाएगा, महरूम हो जाएगा। और फिर जब ईमान अल्लाह के लिए खालिस हो गया तो ये बात तय हो गई
कि वो सारी इबादत जो सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात के लायक है उसमें भी बंदा अल्लाह के साथ किसी और को शरीक नहीं कर सकता, वो अल्लाह की ज़ात के लिए ख़ास हो गया, अब उसमें कोई और शिरकत नहीं हो सकती। हदीस पाक में आता है हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस हदीस के रावी हैं, वो फरमाते हैं कि एक सहाबी आए आप अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम की खिदमत में और आपसे अर्ज़ की कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अल्लाह ने नवाजा है तो मैं जब अपने माल में से ख़र्च करता हूँ और मैं अपने माल में से अगर किसी के साथ अच्छाई करता हूँ, मैं अगर अपने माल में से किसी के साथ अच्छाई करता हूँ या ख़र्च करता हूँ तो मेरी नीयत ये होती है कि ये मैं अल्लाह के लिए कर रहा हूँ, लेकिन उसके साथ साथ मेरे दिल में ये ख्याल ज़रूर आता है कि मैं लोगों की नज़रों में भी अच्छा हो जाऊँ, लोग मुझे अच्छा समझें। बात समझ रहे हैं, बहुत अहम रिवायत है दोस्तों। ये सहाबी सवाल कर रहे हैं अल्लाह के पैगम्बर से कि मैं जब अपने माल में से ख़र्च करता हूँ या किसी के साथ भलाई करता हूँ तो नीयत यही होती है कि ये अमल अल्लाह के लिए, लेकिन उसके साथ साथ दिल में ये चाहत और पसंद ज़रूर होती है कि मैं लोगों को अच्छा लगूं और लोगों की नज़रों में मेरी अच्छाई आ जाए, तो इससे मेरे इस अमल पर कोई असर तो नहीं पड़ेगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते कि आप अलैहिस्सलाम ने जब सुना तो फौरन ऊंची आवाज़ से फरमाया, वल्लाहे कि खुदा की ज़ात की कसम है कि जो नेकी अल्लाह के लिए है उसमें अगर ज़रा सा शाइबा भी आ जाएगा तुम्हारे उस अमल की हैसियत अल्लाह के यहाँ ख़त्म हो जाए, वो कबूल नहीं। मकसद इतनी एहतियात है दोस्तों कि बंदा जब कोई नेक अमल करे, इन्फाक करे, सदका करे, किसी के साथ भलाई करे, खिदमत कर ले, तआवुन कर ले और किसी का बोझ उठा ले, किसी के साथ इखलाक से पेश आ जाए, किसी की ज़रूरत पूरी कर ले, तो ये दिल इतना साफ हो कि मेरा ये अमल सिवाय अल्लाह के और किसी के लिए भी नहीं, न दाएँ देखे, न बाएँ देखे, न आगे देखे, न किसी और को देखे। आज मुसीबत ये है कि हम जब कोई नेकी कर लेते हैं तो फिर उसके बाद पहले इधर उधर देखते हैं कि कितनों ने मुझे देखा है, ये कमज़ोरी है। इसलिए अपने ऊपर मेहनत की बड़ी सख्त ज़रूरत है कि हमारा इखलास वो महफूज हो जाए, हमारा हर अमल अल्लाह की रज़ा के लिए खालिस हो जाए और उसमें किसी और किस्म का शुबा भी ना हो, बिल्कुल ना हो, किसी के लिए कोई शाइबा और इम्कान भी ना हो। तो आप अलैहिस्सलाम ने नाराज़गी का इज़हार फरमाया कि अगर तुम्हारा अमल अल्लाह के लिए है तो ये ख्याल दिल में क्यों आया कि तुम्हें लोग अच्छा कहें और तुम लोगों की नज़रों में अच्छा हो जाओ। जिसके लिए किया उसकी नज़र में आ गया, उसको पता चल गया, उसके यहाँ रिकॉर्ड में महफूज भी हो गया और क़्यामत के दिन उसका अजर भी वहाँ से महफूज मिल जाएगा। तो वही इंसान को जब नेकी का मौका मिले, भलाई का मौका मिले, तो उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करें और उस अमल के करने के बाद फिर जिसको कहते हैं ना भूल जाना, इंसान उसको भूल जाए। उलमा ने तो यहाँ तक लिखा, ये बात पहले भी गुजर चुकी है दोस्त, उलमा ने तो यहाँ तक लिखा कि इंसान अगर किसी की ज़रूरत पूरी कर ले, उसके काम आ जाए ना, उस वक्त उसको ये भी ना कहें कि बस आप मेरे लिए दुआ कर दीजिए। बड़ी गहरी बात है दोस्त, वरना ये कितना आम है ना, इंसान किसी के साथ अच्छाई कर ले तो फिर हम आम तौर पे कहते हैं उसको कि भाई बस आप दुआ कीजिएगा और दुआओं के अंदर याद रखिएगा। उलमा ने लिखा कि कोशिश करे कि उस वक्त ये जुमला ना बोले उसको, इसलिए कि ये तो एक इवज की बात हो गई, उसने मेरे साथ अच्छाई की, मैंने उससे दुआ मांग ली, दुआ छोटा अमल है, दुआ तो बहुत कुछ है, उस वक्त ना कहे उससे। और बाद में कभी मौका मिल जाए, ऐसे ही मुलाकात हो जाए
दुआ की दरख्वास्त कर ले उससे उस मौके। ये एहतियात की बात है दोस्तों, यानी इस दर्जे का तकवा अल्लाह पाक को मतलूब है और इससे ईमानी ज़िंदगी में तरक्की का सफ़र शुरू होता है दोस्तों। तो एहतियात, इखलास एहतियात चाहती है कि बंदे का हर अमल अल्लाह के लिए खालिस हो जाए, और चाहे मखलूक से पोशीदा हो, चाहे मखलूक को पता भी ना हो, जब तक इंसान ज़िंदा है किसी को कानो कान ख़बर भी ना हो, इंसान बेफिक्र और मुतमइन रहे, जिस ज़ात के लिए किया है उसने उसको महफूज कर लिया है दोस्तों, एक बात। दूसरी बात, इन आयात के अंदर उन लोगों की मजम्मत की गई कि जो अल्लाह के गैर को अल्लाह के साथ शरीक करने की कोशिश करते हैं और कोशिश करने के बाद उसकी तावील करते हैं। तावील समझते हैं दोस्तों, यानी उसके लिए कोई दलील बना लेना कि मैं गलत नहीं कर रहा हूँ। तो अब एक बंदा अल्लाह के अलावा अल्लाह के गैर को पुकार रहा है या किसी मखलूक की जगह पे जाके बैठ रहा है या अल्लाह के गैर के नाम की नज़र नियाज मन्नत मान रहा है, या इसी बात सब हराम है, हराम कतई है, उसकी वजह क्या है दोस्तों? ये जितनी इस्तिलाहात है ना, हम क्यों इतने नादान और सादा बन जाते हैं दोस्तों? चाहे आप उसको नज़र कहें, चाहे आप उसको नियाज कहें, चाहे आप इसको मन्नत कहें, चाहे आप इसको सदका कहें, चाहे आप इसको कुर्बानी कहें, चाहे आप इसको खर्च करना कहें, आप बताएं ये सब की सब चीज़ें जो है ये इबादत है या नहीं? जी ये इबादत है ना, ये तो इबादत है। क्या इबादत अल्लाह के गैर के लिए हो सकती है? कभी हो सकता है बंदा नमाज़ पढ़ रहा है, नफली नमाज पढ़ रहा हो और कहे कि यार ये दो रकात में फलां अल्लाह वाले के लिए उनकी नियत, ये कैसे हो सकता है? इसलिए चाहे नज़र हो, नियाज हो, मन्नत हो, क्योंकि हमारे यहाँ ये राइज अल्फाज हैं नज़र व नियाज, वरना हकीकत में इस्लामी नुक्ते निगाह से जो लफ्ज़ है वो सिर्फ यहाँ पर जो इस्तेमाल हुआ वो नज़र ले गैरिल्लाह का इस्तेमाल हुआ। ये नियाज तो हमारी इस्तिलाह है, हमने बना ली। तो नज़र ख़ास है अल्लाह की ज़ात के लिए, चाहे वो किसी भी शक्ल के अंदर। तो बाज़ लोग अल्लाह के साथ अल्लाह के गैर को शरीक करते थे, और जब उनसे कहा जाता भाई ऐसा क्यों कर रहे हो, वो कहते थे मा नअबुदुहुम इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा, हम तो सिर्फ इनको इसलिए पुकारते हैं कि ये दरमियान में एक वास्ता और वसीला बन जाए और इनकी वजह से, इनके ज़रिए से हम अल्लाह के करीब हो जाएंगे, हम अल्लाह के करीब हो जाएंगे। तो ये बीच में एक वास्ता है, एक सबब है और एक ज़रिया है। आज ऐसे लोग भी दुनिया में मौजूद हैं कि जो बाकायदा इसको समझाने के लिए एक मिसाल देते हैं दोस्तों। वो आपसे क्या कहेंगे कि भाई आपका किसी ऑफिस में किसी ऑफिसर से, किसी वज़ीर मिनिस्टर से कोई ख़ास काम है आपको, आपने अपनी एप्लीकेशन अप्रूव कर ली है, उस पर सिग्नेचर करवाने हैं, तो भाई आप तो नहीं जा सकते वहाँ पे। और वाकई ऐसा है, इतनी ऊपर तक रसाई तो हर एक की नहीं है। तो भाई आप क्या करते हैं फिर? हम कहते हैं भाई हम दरमियान में कोई लिंक ढूँढते हैं, कराची वाले कहते हैं टांका ढूँढते हैं, है ना कोई वास्ता ढूंढते हैं कि कहीं कुछ काम बन जाए। तो वो कहते हैं देखिए दुनिया में जब किसी बड़े से काम हो, काम बनाने के लिए दरमियान में वास्ते ढूंढते हैं, और जब वास्ता बन जाता है तो काम भी हो जाता है। समझे मिसाल कैसी जानदार दी, बंदा वाकई मरऊब हो जाता है कि भाई ये बात तो है। वो कहते हैं भाई जब दुनिया में किसी बड़े तक पहुँचने के लिए वास्ते से काम हो जाता है, अल्लाह पाक तो सबसे बड़े अहकमुल हाकिमीन है, वहाँ तक हमारी रसाई कैसे होगी, हम तो गुनाहगार सियाहकार किस्म के लोग हैं। तो भाई दरमियान में कोई ना कोई राबता और वास्ता तो ढूंढना है, बात समझ। तो लोग इन बातों में परेशान हो जाते हैं और उनको लगता है भाई वाकई ये ज़रूरी है। हालांकि मेरे अजीज़ों दोस्तों बुज़ुर्गों, ये तो हमारा ईमान है, अकीदा है,
आप खालिक की ज़ात को मखलूक पर कैसे कियास कर रहे हैं? मखलूक से ताल्लुक़ अलग होता है, अल्लाह से ताल्लुक़ वनहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, अल्लाह फरमाते हैं हम बंदों से उनकी शहरक से ज़्यादा करीब हैं। ये बंदा हाथ उठाए तो मैं इसकी फरियाद बराए रास्त सुनता हूँ। एक रिवायत में फरमाया, जब मेरा गुनाहगार बंदा एक दफ़ा मुझे कहता है या अल्लाह, मैं तीन दफ़ा कहता हूँ लब्बैक या अब्दी, लब्बैक या अब्दी, लब्बैक या अब्दी, गुनाहगार बंदे को, तो क्या अल्लाह की ज़ात तक रसाई बंदे के लिए वास्ते की मोहताज है? दोस्तों, किसी चीज़ की मोहताज नहीं, किसी चीज़ के वास्ते की ज़रूरत नहीं। बंदा तो अल्लाह के करीब है और सारी ज़िंदगी महबूब कायनात जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को क्या सिखाया, क्या तरगीब दी? किसी रिवायत के अंदर या किसी में ये मिलता है कि आपने फरमाया हो कि मुझे बीच में ज़रूर वास्ता रखना वरना काम नहीं बनेगा? नहीं है। इस तरह आपने मखलूक को अल्लाह पाक से बराह रास्त छोड़ा, उनका ईमान बनाया, उन पर मेहनत की। इसलिए हर चीज़ की अपनी एक हैसियत है, एक दर्जा है। जो ईसाले सवाब का मामला आता है, क़यामत के दिन की शफ़ात का मामला आता है, वो अलग बातें हैं दोस्तों। उसका ईमान और तौहीद से कोई वास्ता नहीं है। दुआ के लिए बंदे को हाथ उठाने या अल्लाह कहना है या रब कहना है, फिर अल्लाह पाक और बंदे का रब्ता बराह रास्त छुड़ जाता है दोस्तों। तो इसका नुकसान क्या हुआ कि वो लोग जिन्होंने अल्लाह के गैर को बीच में वास्ता बनाया, तो वो क्या करने लगे? शैतान ने आके उनसे कहा कि भाई तुम क्या करो, फरिश्ते अल्लाह की नूरानी मखलूक है, अम्बिया अल्लाह के ख़ास बंदे हैं, तुम इनका वास्ता बनाओ। उन्होंने कहा कैसे वास्ता बनाए? कहा वास्ता इस तरह बनाओ कि अब वो तो है नहीं, फरिश्ते तो नज़र नहीं आ रहे, लिहाजा तुम उनकी तस्वीरें बना लो, तुम उनकी तस्वीरें। उन्होंने फरिश्तों की ख्याली तस्वीरें बनाई, उन्होंने अम्बिया के फर्जी मुजस्मे बनाए। इसलिए आप अलैहिस्सलाम ने जब फतह मक्का के दिन खाने काबा का दरवाज़ा खोला, आप अंदर गए, तो आपने अंदर क्या देखा कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की ख्याली तस्वीर थी और आपके हाथ थे और उसमें तीर पकड़ाए हुए थे। और ये मुशरिकीन मक्का क्या करते थे, उनसे फाल निकालते थे और कहते थे ये इस्माईल अलैहिस्सलाम की शबी है और हम इनके हाथ से तीर लेकर फाल निकालते हैं। आप अलैहिस्सलाम जब गए, आपने फरमाया कि हमारे जद्द अमजद इस्माईल अलैहिस्सलाम इन चीज़ों से पाक थे, उन्होंने इन चीज़ों की तरगीब नहीं की। आपने वो सारी चीज़ें वहाँ से मिटाई और ख़त्म कर दी। इसलिए मेरे अजीज़ों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, ये जो इस शरीयत के अंदर जानदार की तस्वीर को हराम किया गया कि भाई बंदा जानदार की तस्वीर ना बनाए ना रखे, उसकी वजह यह शिर्क चला तस्वीर के रास्ते से, हम इसको हल्का लेते। इसलिए आज हमारे कितने मुसलमान भाई हैं, आपने देखा होगा उन्होंने बुज़ुर्गों की ख्याली तस्वीरें बनाई होती। यहाँ तो शायद कम हो, लेकिन आप देहाती इलाक़ों में और पंजाब साइड पे चले जाएं, बाज़ लोगों ने बाकायदा अपने बसों में ऐसे बुज़ुर्गों, ये कौन है, ये हज़रत शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत शेख की तस्वीर कहाँ आ गई भाई? उनकी एक फ़र्ज़ी तस्वीर है, ये हज़रत दाता साहब की तस्वीर है, ये हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की तस्वीर है। वो हस्तियाँ जिनकी सारी ज़िंदगी तौहीद की मेहनत पे गुजरी, लोगों को ईमान लाने के लिए जिन्होंने मेहनत की, उन हस्तियों की तस्वीरें बनाकर शिर्क और बिदअत को आम किया गया। इसलिए मेरे मोहतरम दोस्तों, बुज़ुर्गों, अकीदे को मजबूत महफूज बनाए। बिला वजह की तस्वीर साजी और ये तस्वीरें रखना, चाहे बड़ों की हो छोटों की हो, इससे अपने आप को बचाएं। ठीक है, बाज़ उलमा ने गुंजाइश निकाली डिजिटल तस्वीरों की और अगर कोई उनके फतावा पे चलता है, लेकिन वो एक अमरे ज़रूरत मजबूरी है। मुझे पासपोर्ट बनाना है, NIC कार्ड बनाना है, FRC बनाना है, स्कूल में बच्चे का एडमिशन करना है, एक ज़रूरत है, पूरी हो गई। लेकिन ये क्या मतलब हुआ कि इस तरह तस्वीर, फिर इस तरह तस्वीर, फिर उस तरह तस्वीर,
जहां जा रहे हैं तस्वीर खींच रहे हैं। और सबसे बड़ा जुल्म जो इस वक्त हो रहा है कि हरमैन आप चले जाएं, वहां की सारी रूहानियत का जनाजा हमने निकाल दी। इन चीजों को हाथों में पकड़ के रोजा मुबारक की तरफ जा रहे हैं। आप सलाम पेश करें या उनकी बातें सुने, उन्होंने वो चीज हाथ ऐसे पकड़ा हुआ है, जी सलाम पेश करें, मैं यहां से गुजर रहा हूं, घर वालों को सलामी पेश करें। इतने बड़े दरबार में पेशी है, अल्लाह किस्मत वालों को देते हैं, वहां हम इस गुनाह से बाज नहीं आ रहे, इस गुनाह के अंदर लगे। इसलिए इन चीजों से अपने आप को बचाना है। अल्लाह पाक मुझे भी आप सबको सही अमल की तौफीक नसीब फरमाए। बाकी इंशाल्लाह कल बाद नमाज मगरिब जो हमारा सिलसिला है मकामात मुकद्दसा, उसकी मजलिस इंशाल्लाह हसब तरतीब होगी, साथ ही तरतीब के साथ तशरीफ लाएं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمته।